एकदम भी हुआ था देखो तो बस लेट जाओ बस रिलैक्स नीचे आ रहा है दर्द के नहीं आ रहा है आप निकल दो नीचे दर्द आता है सीधे ऐसे उठे उठे गए नीचे दर्द आता है इधर पैरों में यहाँ कहीं नहीं कमर में दर्द है बस यहाँ पे रिलैक्स हाथ निकाल ये रखो और अभी चलो वजन नहीं कम खाना सही है खाना तो कोई खाएगी इतना कोई ले हाथ वाला भी बड़ा अब थोड़ा सा कम पड़ जाएगा